نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے سات لوگ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے نیچے رکھے گا. سات قسم کے لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن. یہ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو امام بخاری اور امام مسلم نے دونوں نے نقل کیا ہے، اور صحیح حدیث ہے. سب سے پہلے تو ہم یہ تصور کریں کہ قیامت کا ماحول کیا ہوگا، جو کہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا تھا کچھ ہفتے پہلے، کہ قیامت کی جو ہولناکی ہوگی وہ واقعی ایسی ہوگی جو انسان کی آنکھ پھٹی کی پھٹی رہ جائے گی. تو اس وقت کوئی سایہ نہیں ہوگا. جس وقت قیامت کے دن سورج جو ہے ایک میل کی دوری پہ ہو جائے گا، اور اس وقت انسان پسینے میں ڈوبا ہوگا اپنے اپنے گناہوں کے اعتبار سے، اور دماغ جو ہے وہ ابل رہا ہوگا. تو اس وقت ہم لوگ جو ہیں، انسان جو ہے، ہر انسان ایک سایہ ڈھونڈے گا، ایک چھاؤ ڈھونڈے گا، جو کہ سپاٹ میدان ہو چکا ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ میں سپاٹ میدان کر دوں گا، ایک دم کھینچ کے، ربر جیسی، ایک دم فلیٹ ٹرے کے جیسا ایک دم زمین ہو جائے گی. تو اس وقت ہم انسان ایک سایہ ڈھونڈیں گے، اور اس سایہ ڈھونڈنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کو راحت مل جائے. پر سایہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہوگا، اور اس سائے میں صرف سات قسم کے لوگ ہوں گے. سات قسم کے لوگ جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے عرش کے سائے، یعنی کہ اپنے سائے کے نیچے رکھے گا، اور وہ سات قسم کے لوگ راحت کی سانس لیں گے کہ چلو اب بچ گئے. تو وہ سات قسم کے لوگ کون ہوں گے؟ پہلے قسم کے لوگ، امام العادل، یعنی کہ وہ امام، وہ بادشاہ جو عدل سے فیصلہ کرتا ہو. جو بھی امام ہوگا یا جو ہوتا ہے، وہ عدل کے ساتھ فیصلہ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، یہ بہت معنی رکھتا ہے. تو ان ایسے اماموں کا اور ایسے بادشاہ کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن سوال کرے گا، اور پوچھے گا کہ اس بادشاہ نے کتنے عدل کے ساتھ فیصلہ کیا، کتنے انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا، جو کہ ہمارے آنکھوں کے سامنے بھی ہے. اللہ ہم سب کو بچائے. پر کبھی کبھار ہم لوگوں کو بھی جج بنا دیا جاتا ہے گھر کے مسئلے کے متعلق، کہ بھائی ایک کامن آدمی ہوتا ہے. میں ایک مثال دے رہا ہوں، یہ ہوتا ہے، جنرلی ہوتا ہے کہ آپ فیصلہ کر دیجئے، بھائی آپ بڑے ہیں یا پھر آپ بزرگ ہیں یا پھر آپ نیک ہیں، جو بھی ہیں آپ فیصلہ کر دیجئے، جو فیصلہ ہوگا ہم مان لیں گے. تو اس کیس میں ہمیں عدل کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہیے، بھلے وہ ہمارے نفس کے خلاف ہی کیوں نہ ہو. تو یہ بہت بڑی پوچھ ہونے والی ہے ان جج کی، ان امام کی، یا پھر ان بادشاہ کی جو عدل کے ساتھ فیصلہ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. یہ پہلے قسم کے لوگ ہوں گے. دوسرے قسم کے لوگ وہ نوجوان جنہوں نے اپنی عبادت اللہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں عبادت کی ہو، جنہوں نے اپنی جوانی عبادت میں گزاری ہو. وہ نوجوان، دیکھیں اللہ کے رسول نے نوجوان کا الفاظ استعمال کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم بڑھاپے میں آئے اور ہماری عبادت قبول نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے. اللہ کے دربار میں تو ہر وقت توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. چاہے انسان بھلے ہی وہ مرنے کے قریب ہوئی کیوں نہ ہو، چاہے بھلے ہی وہ 80 سال کے کیوں نہ پہنچ گئے ہوں کوئی بھی انسان، پر یہاں اللہ کے رسول اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جوانی کی عبادت بڑی محبوب ہے اس کو. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی لیے آپ نے فرمایا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی عبادت میں گزاری ہو. اور یہ بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے آج کل کے نوجوانوں میں، کیونکہ وہ اپنی ساری زندگی کسی اور میں بتا رہے ہیں. تو یہ اس چیز کا ہم لوگوں کو دھیان رکھنا چاہیے، اور اس چیز کی تربیت اور تنبیہ بھی کرنی چاہیے، خاص کر نوجوانوں کو،
क्योंकि अल्लाह की नज़र में ये बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरी चीज़, तीसरे किस्म के लोग, तीसरे किस्म के लोग वो होंगे जो मस्जिद में आने में मोहब्बत करते हो, यानी कि वो जब नमाज पढ़ के निकले और उनका दिल लगा रहता हो मस्जिद की तरफ, ये तीसरे किस्म के लोग होंगे, यानी मस्जिद से मोहब्बत करना एक लिहाज से, एक लिहाज से मस्जिद से मोहब्बत करना, ये तीसरे किस्म के लोग होंगे। यानी कि अगर हम देखें, ये थोड़ा सा अफसोस का मकाम है, मैं ज्यादा नेगेटिव बात नहीं करूंगा, लेकिन ये अफसोस का मकाम है। हमारे आंखों के सामने है कि हम मस्जिद की तरफ कम रुजू करते हैं, और हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि मस्जिद में ज्यादा से ज्यादा आए और थोड़ा सा पहले आने की कोशिश करें, क्योंकि ये अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि जो मस्जिद मस्जिद में जिसका दिल लगा रहता हो, एक तो होता है मस्जिद में आ जाना, वो फॉर्मेलिटी हो गई, उस खैर उसमें भी सवाब है, हम उसमें कुछ तनकीद नहीं करेंगे, अल्लाह बेहतर जानता है। पर एक होता है मस्जिद से मोहब्बत करना, एक होता है कोई भी चीज़ फॉर्मेलिटी में हम कर रहे हैं, और एक होता है कि मोहब्बत से हम कर रहे हैं, तो दोनों में फर्क होता है। तो जिसे जिसे मोहब्बत होती है किसी चीज़ से, वो पहले से उस चीज़ की तैयारी करता है, चाहे वो चाहे आप किसी को भी देख लीजिए, जैसे माँ बाप की मोहब्बत होती है, ख़ास तौर से माँ बाप की मोहब्बत होती है, तो माँ होती है, आज भी मेरी अम्मी माशाल्लाह बच्चों की तरह मेरा ख्याल करती हैं, हर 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 माँ करती है, मैं ही नहीं कह रहा हूँ, हर माँ करती है, तो ये मोहब्बत होती है। तो उसी तरह हम लोगों को चाहिए कि हमें भी मस्जिद से मोहब्बत होनी चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी जगह है जहाँ जहाँ रहमत अल्लाह की आती है, और अगर हम इस चीज़ इस घर से या फिर किसी भी मस्जिद से मोहब्बत नहीं करेंगे, तो हम क्या उम्मीद रखते हैं कि हमें वो रहमत आ सकती है। और मस्जिद में आने का मतलब ये है, और इसमें एक तशरीह और निकलती है, यानी डिटेल और निकलती है इस पर्टिकुलर चीज़ से, कि मस्जिद में आने का मतलब ये है कि हम नमाज कायम करें। तो ये बहुत बड़ी तंबीह है कि हमें नमाज का एहतमाम अच्छे से करना चाहिए, नमाज का एहतमाम। तो मस्जिद में आने का मतलब ये है कि हम नमाज पढ़ें, इबादत करें, जिक्र करें, जिक्रुल्लाह करें, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। चौथी चीज़, चौथे लोग वो होंगे जो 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 दो लोग अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हों, बंद कर लीजिए इसको, चौथे लोग वो होंगे जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हों, यानी जो दो लोग जो सिर्फ अल्लाह के लिए मिलते हों और अल्लाह के लिए बिछड़ जाते हैं, मतलब कि विदा हो जाते हैं, बिछड़ना क्या कहेंगे, विदा हो जाते हो, यानी कि किसी से हम अगर मिलने जा रहे हैं, कोई अगर बीमार है, या फिर किसी शादी में अगर हम जा रहे हैं, निकाह में हम जा रहे हैं, तो वो ये नियत होनी चाहिए कि हम अल्लाह के लिए जा रहे हैं, हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, इसलिए हम इस भाई से भी मोहब्बत करते हैं। तो ये लोग अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होंगे, ऐसे किस्म के लोग। तो अब देखिए, अल्लाह के रसूल ने जो सात लोगों का गिनाया है, वो इनफरादी तौर पर अगर हम देखें, अगर हम इंडिविजुअली देखें, तो ये एक सोसाइटी को अच्छा बनाती है, ये सारी चीज़ें सोसाइटी को अच्छा बना रही है। ये कोई सिर्फ नमाज की बात नहीं है, या फिर कुरान की बात नहीं है कि सिर्फ कुरान ही पढ़ता रहे आदमी, ये सोसाइटी में मिलजुल के रहना, एक माशरा अच्छा बनता है, एक भाईचारा बढ़ता है। तो ये सात चीज़ों को वही वही बयान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो लोग जो जो आपस में सिर्फ अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हो, उनसे मिलते हो, उनसे बिछड़ जाते हो, तो ये इस चीज़ का हमें ख्याल करना चाहिए। पांचवें किस्म के लोग, पांचवें किस्म के लोग वो जो अल्लाह की याद में अकेले में उनके आँख से आंसू निकल आते हो, सिर्फ अल्लाह की याद में अकेले में, और ये सबसे अच्छा जो मौका होता है वो रात का वक्त होता है, तहज्जुद का वक्त होता है। हमें कभी कदार जब परेशानी होती है बहुत ज़्यादा, जब देखिए कोई भी परेशानी से बच नहीं सकता, कोई भी इंसान अगर ये कहे हम परेशानी से बच गए तो ये हो नहीं सकता, कोई भी इंसान, तो जब परेशानी हमें आती है, और नहायत परेशानी आ जाती है, जब हमारे सामने सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं, तो अपने आप आँख से आंसू निकलता है कि यार अब तो कोई रास्ता ही नहीं बचा, और ये होता है, हर एक के साथ होता है, और ये होगा, क्योंकि अल्लाह कुरान में फरमाता है वलनबलुवन्नकुम, यानी मैं तुम्हें आजमाऊंगा, शर्ती आजमाऊंगा। तो जब परेशानी हम लोग की ज़िंदगी में आती है, तो अपने आप आँख से आंसू निकलते हैं, तो उस केस में कम से कम हम अल्लाह के सामने तो पेश हों, और अल्लाह के सामने हम पेश होके
अपने अपनी हाजत पूरी अपनी हाजत बताएं, अपने आप को पेश करें कि अल्लाह हमारी ये परेशानी दूर कर दे। और कुछ आंसू अगर हम बहा भी देते हैं तो ये अल्लाह को बहुत पसंद है। देखिए ये चीज़ें शायद बयान करने में बहुत आसान हो, पर इस चीज़ की जो फील होता है, जिसे कहते हैं महसूस करना, वो वही महसूस कर सकता है जो इस चीज़ पे अमल करता हो। एक बयान करना होता है, बयान करना एक तरीके से आसानी है, लेकिन उस चीज़ को महसूस करना कि अल्लाह के लिए आंसू बहाना सिर्फ अल्लाह के डर से या फिर अल्लाह की मोहब्बत से अकेले में, तो उसे अल्लाह उन लोगों को अल्लाह बहुत पसंद करता है। पांचवे किस्म के लोग, छठे हो गए। अब छठे किस्म के लोग वो होंगे जो, देखिए ये बहुत मुश्किल चीज़ है, जो जो छठे किस्म के लोग होंगे खास तौर से नौजवानों के लिए, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छठे लोग वो होंगे जो जिसे किसी खानदानी लड़की ने या फिर किसी खूबसूरत लड़की ने बुलाया हो बुराई के लिए, यानी जिना के लिए, और फिर उस लड़के ने या फिर उस शख्स ने मना कर दिया, इतना ही, मैं अल्लाह से डरता हूँ। तो ये बहुत बहुत बड़ी चीज़, ये मुश्किल काम है, वल्लाही ये मुश्किल काम है, लेकिन अल्लाह सुबहानहु व तआला ने ऐसे लोगों को एकदम छाट के अलग रखा है कि नहीं, ये हमारे अर्श के साए के नीचे होंगे। और आज की डेट में मैं बताऊं, आज की डेट में अगर कोई लड़की बुलाए किसी लड़के को तो शायद मना ना करे, बड़े मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये चीज़ किसी ने अगर अपने नफ्स पर काबू कर लिया तो वो अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा, जिसका इनाम सिर्फ हमें कयामत के दिन पता चलेगा। वो आज नहीं पता चल रहा है, वो आज नहीं पता चलेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी चीज़ को बयान किया है कि वो लोग जिसने खानदान, देखिए अल्लाह के रसूल ने कैटेगराइज भी कर दिया उन लोगों को, यानी खानदानी लड़की हो और खूबसूरत भी हो, वो अगर बुलाए और जिना के लिए बुराई के लिए हो, फिर वो कहे नहीं मैं अल्लाह से डरता हूँ। तो ये मुश्किल काम है, लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं कि हम ना कर सकें। तो इस चीज़ को हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें हमें उस चीज़ से बचना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ जो जो मोबाइल फोन्स हैं आजकल, ये लड़कियों का काम कर रही है, क्योंकि इंटरनेट फ्री है, कोई मतलब खुल के आप सुनिए, मतलब कि कोई इसमें छुपाने की बात नहीं है। आप जरा सोचिए इस चीज़ को कि मोबाइल फोन्स है, इंटरनेट है, हर चीज़ फ्री है, उस चीज़ से हम कैसे बच रहे हैं? हम यहाँ तो चलिए बच गए, माहौल है, अच्छा माहौल है, मस्जिद के बाहर गए तो कैसे बच रहे हैं? तो ये अपने आप को रोकना, ये इंडिविजुअल काम है, ये कोई पकड़ के आदमी लाठी नहीं मारेगा कि नहीं नहीं फोन नहीं इस्तेमाल करो, कोई रोक नहीं सकता किसी को। ये खुद रुकना है, अपने आप को खुद अपने आप नफ्स पर काबू करना है, इस मोबाइल फोन से कैसे बचना है। ये लड़की का पूरा काम कर रही है, कोई कोई इसमें छुपाने की बात नहीं, एकदम खुली किताब है एकदम। तो इस चीज़ से हमें बचना चाहिए, खास तौर से इंटरनेट से। इसलिए मैं कोई भी एक साहब उनसे पूछ रहे थे इंटरनेट लगवाएं कि ना लगवाएं, हमने कहा बिल्कुल मत लगवाइए अपने घर में, अगर अगर आपके घर में नासमझ बच्चे हैं तो बिल्कुल मत लगवाइए, अगर समझदार हैं, अगर लगवाना ही है तो अपने सामने इस्तेमाल करिए, बहरहाल मत लगवाइए, कोई अच्छी चीज़ नहीं है, काम हो तो लगवाइए नहीं तो मत लगवाइए। मैंने उनको खास तौर से मना कर दिया। तो उसमें कुछ अगर अच्छाई भी है इंटरनेट में तो बहुत से फितने भी हैं, तो उस चीज़ से हमें बचना चाहिए। छठे किस्म के, सातवें किस्म के लोग, आखिरी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सातवें किस्म के लोग वो होंगे जो सदका दें, अल्लाह की राह में सदका दें और छुपा के सदका दें, और ऐसा छुपा के दें कि दाएं हाथ से दें बाएं हाथ को पता ना चले। अब इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे कि मैं एक सवाल पूछता हूं आप लोगों से कि पैसे से क्या खुशी खरीदी जा सकती है? अब ये हम लोग सुनते चले आ रहे हैं, पैसे से खुशी नहीं खरीदी जा सकती है ना, यही ना, पर पैसे से खुशी खरीदी जा सकती है। कौन कहता है पैसे से खुशी नहीं खरीदी जा सकती है? खरीदी जा सकती है। आप जरा सोचिए, जरा आपका पैसा आप खुशी नहीं खरीद सकते, पर वही आपका पैसा अगर आप किसी दूसरे को देते हैं, गौर से सुनिएगा, किसी आप दूसरे को देते हैं, किसी गरीब को, जब मस्जिद में, तो वो खुशी आपको देता है। तो पैसे से खुशी खरीदी जा सकती है, बशर्ते कि आप वो पैसा किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, बशर्ते वो पैसा आप किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि इसी मस्जिद में आपने दिया, आपका दिल अपने आप सुकून में आ गया कि नहीं आज हमने छुपा के पैसा दिया। तो लिहाजा हमें मस्जिदों में ताबुन करना चाहिए,
इस मस्जिद में भी और बाकी मस्जिदों में भी ताउन करना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा हम लोगों को और गरीबों की भी मदद करनी चाहिए। उससे आप देखिए अपने आप दिल में सुकून होगा, अपने आप खुशी मिलेगी। पैसे से आप खुशी खरीद सकते हैं, जो पैसे वाले हैं जो रोते रहते हैं, पैसे से खुशी नहीं खरीद सकते। ये तरीका है पैसे से खुशी खरीदने का, ठीक है? आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, ये तरीका है पैसे से खुशी खरीदने का। ताउन कर दीजिए मस्जिद में, इस मस्जिद में ताउन कर दीजिए, देखिए आपको कैसे पैसा कैसे खुशी मिलती है। आखिर यही तो दिल है जिसकी वजह से हम परेशान हैं, इसको सुकून में लाने की कोशिश करते हैं, हर छोटी चीज़ पर खुशी ढूंढते हैं, यू नो, हर छोटी छोटी चीज़ पर हम खुशी ढूंढते हैं, और ढूंढना भी चाहिए। और कोई भी छोटी से छोटी नेकी को हकीर नहीं समझना चाहिए, कोई भी छोटी से छोटी नेकी को। तो अल्लाह सुबहाना व तआला हम सबको इन 7 लोगों में से रखे, आमीन, और अल्लाह सुबहाना व तआला के अर्श के साय के नीचे रखे कयामत के दिन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।